बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास दोस्तों ये है टोयोटा लैंड क्रूज़र प्राडो 2011 मॉडल है, 2700 सीसी है। इस गाड़ी का आज फुल चेकअप करेंगे तो देखिए वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखिए वीडियो। ये लो यार, बड़े दिनों से कह रहे थे आप उस्ताद जी आप स्कैनर यूज़ नहीं कर रहे, बड़ा स्कैनर लिया आप यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये लें, बस वो हम उसकी आदत पड़ी हुई है पुराने वाले की, तो वो हमारा काम कर रहा होता है तो हम इसे यूज़ नहीं कर रहे होते। तो ये कोड दे रही है गाड़ी P103, P104, P105। एक तो मिस फायरिंग कर रही है गाड़ी हल्की हल्की, और गाड़ी पिक सही नहीं ले रही है। इसका आज फुल चेकअप करेंगे तो कर लेते हैं सारे फॉल्ट क्लियर। ओके ये ओके माशाल्लाह। इस स्कैनर को आपको यूज़ करना चाहिए इस तरह, ये इस तरह आप यूज़ करेंगे ना, ज़्यादा मज़ा करेगा। ये क्या बात है इसकी। इंशाल्लाह मैं जब थोड़ा फ्री होऊंगा ना, फिर आपके साथ इसकी सही डिटेल शेयर करूँगा इस स्कैनर की इंशाल्लाह ताला। शुरू करते हैं गाड़ी काम। ये है जी 2700 सीसी इंजन 2TR। सबसे पहले हमने इसका एक यूनिट खोल लिया है और थर्ड बॉडी जो है वो कार्बन से भरी हुई है, काफ़ी गंदी है। इसके बाद हम इसके इंजन की वायर खोलेंगे, स्पा प्लग खोलेंगे और उनको बाहर निकालेंगे और आपसे शेयर करेंगे कि इसके अंदर स्पा प्लग कौन से लगे होते हैं। अब गाड़ी में फायरिंग कर रही है, पिक नहीं ले रही है, फिर आप साथ मैंने शेयर करना है फ्यूल पम्प भी और फ्यूल फिल्टर भी किस तरह चेक करना है आपने, और कैटाटा किलोमीटर भी चेक कराना है आपको। ये सी इंजन कोयल है, जैसे एक योग की होती हैं, बस कोयल इसकी ठीक है। वन बाई वन एक एक कोयल खोल चेक कर लेंगे। गड़बड़ कहते हैं ज़रा इसका हाइड्रोलिक स्टीयरिंग फ्लूइड चेक कर चेक किया, वो पूरा अल्हम्दुलिल्लाह ओके साफ़ है। अब इसके स्पा प्लग जो है चारों चारों बार आ गए हैं, ये आप देख रहे हैं। स्पा प्लग की बहुत बुरी हालत है, कार्बन से भरे हुए हैं, अच्छे खासे लीक कर रहे हैं और चेंज होने वाले हैं। इनका चेंज करना बहुत ज़रूरी है। आप हैवी गाड़ी के अंदर जो ज़्यादा सीसी होती है, जैसे 2700 सीसी है, आप उसमें गुजारा कर सकते नहीं हैं। लाइक जैसे ये स्पा प्लग है, ये कमज़ोर हैं, तो आपको ये स्पा प्लग चेंज करने चाहिए गाड़ी की परफॉर्मेंस बेहतर करने के लिए। अब इनमें इतनी जान नहीं है कि मज़ीद ये अच्छी परफॉर्मेंस दें। आप साफ़ करके लगा देंगे, काम तो करेंगे मगर अपना काम पूरा नहीं करेंगे, लिहाजा इनको चेंज करना ज़रूरी है। आपने मीटर पे नहीं जाना, 71 लिखा हुआ है, 1000 किलोमीटर इसकी ड्राइव है, मगर गाड़ी चली हुई ज़्यादा है। और ये इसकी जो इंजन कोयल है, ये बिल्कुल ठीक है। हल्की हल्की थोड़ी सी आगे से जो है वो कमज़ोर लग रही है, मगर शार्ट नहीं है, काम कर रही हैं। शार्ट नहीं है, काम कर रही हैं। अगर शार्ट होती तो हम इनको चेंज कर लेते। स्पार्क प्लग ठीक नहीं, वो हम चेंज करेंगे। और ये लगा हुआ है जी इसका फ्यूल फिल्टर, ये बाहर इंजन में ही लगा होता है, इसी को आपने बाहर निकालना है, इसी को साफ़ करना है। और फ्यूल पंप का जो प्रेशर आपने चेक कर लेना है। फ्यूल पंप मोटर इसकी टैंक में लगी होती है और फिल्टर यहाँ लगा होता है। ये इसके स्पार्क प्लग हैं SK20HR11 इसके अंदर लगे हुए हैं, और ये ही इसके अंदर आते हैं SK20HR11। ये थर्ड पार्टी है, काफ़ी गंदी है, कार्बन से भरी हुई है। देख रहे हैं, जमा हुआ है कार्बन जो है वो जमा हुआ है। मैं उसको हाथ से निकालना चाह रहा हूँ, निकल नहीं रहा, बहुत ज़्यादा कार्बन है। और जो इसका एयर इनटेक है, ये देख रहे हैं बिल्कुल चौक पड़ा हुआ है, बिल्कुल बंद पड़ा हुआ है, काफ़ी इसके अंदर कार्बन है। एयर इनटेक के अंदर तो देख रहे हैं बहुत ज़्यादा कार्बन है, बहुत ज़्यादा कार्बन है। ये खोलेंगे, बाहर निकालेंगे, साफ़ करेंगे। और ये स्पा प्लग हमारे पास नए मिल जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वर्कशॉप में ही होते हैं। तो ये है जी इसके स्पा प्लग न्यू ओरिजिनल SK20HR11। ये हम चारों के चारों चेंज करेंगे। असल क्या है, हम रेट इसलिए बताते नहीं हैं, सुबह रेट और है, शाम रेट और। लास्ट टाइम एक भाई आए हैं, गाड़ी की कंप्यूटर स्कैनिंग करवाई है हमारे से कि स्कैन कर दें पहले और स्कैनिंग के पैसे बताएं। हमने कहा जी स्कैनिंग के पैसे हम लेते हैं 500 रुपये स्कैन करने के, तो एक दफ़ा स्कैन कर लें, अगर दोबारा दोबारा करना हो तो हम उसके पैसे नहीं लेते हैं। स्कैन किया, स्कैन करने के बाद जो है वो चलेगी। मैंने कहा जी अब तो ये आपका कोड रिमूव हो गया है, अगर दोबारा आता है तो इस पे काम करते हैं। तो वो दोबारा आया, क्या कोड आ गया है, कोड आया ऑक्सीजन सेंसर 2 का। मैं कहा जी ये होगा चेंज। तो मैंने उनको रेट बताया एक अंदाजे के हिसाब से कि यार ये जो है ये ऑक्सीजन सेंसर इतने का है। वो उन्होंने इतना बड़ा जो है वो मैसेज कर दिया कि आपने ये किया है, वो किया है, प्लान किया है, रेट ज़्यादा दिया है। मार्केट में अच्छी चीज़ का रेट और है, अच्छा उससे अलग जो सेंसर मिलते हैं जो उसके साथ मैच नहीं करते, उसका रेट अलग होता है।
इस तरह करके आप काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि प्राइस बताया करें, लेबर के जो है वो बताया करें। तो वो इसलिए बताते नहीं हैं कि सुबह रेट और है, शाम और है। और ओरिजिनल चीज़ आप लेंगे तो महंगी मिलेगी आपको। ओरिजिनल चीज़ आप लेंगे ना तो वो महंगी मिलेगी। ये चारों चारों स्पार्क प्लग ये हम फिट करते हैं और इनको टाइट करते हैं। भाई हैं, ये भाई हैं, ये भाई हैं, ये कज़न। वो दो रह गए। नहीं, तुम्हारे से आई नहीं ना, तुम्हारे से आई नहीं है। अच्छा, ये डालना यार उधर, वो निकालना। बंद बंद। स्पार्क प्लग फिट हो रहे हैं। अब आपको दिखाते हैं इसका फ्यूल फिल्टर। ये लेफ्ट साइड पे इसका लगा होता है फ्यूल फिल्टर, ये इसका फ्यूल फिल्टर है। इसको आपने चेक कर लेना है। अगर ये साफ़ है, थोड़ा गंदा है तो दोबारा साफ़ कर लें, ज़्यादा गंदा है तो पूरा पूरा चेंज कर लें, ये नया मिल जाता है। आपको इसका फ्यूल टैंक खोलने की ज़रूरत नहीं है। ये फ्यूल फिल्टर बाद लगा होता है, आपने खोलना है। और ये इसके हैं 4 फ्यूल इंजेक्टर। ये काफ़ी कार्बन से भरे हुए हैं और गंदे हैं। ये हैं चारों चारों से, ये कॉमन रेल है और इसके फ्यूल इंजेक्टर है। इनको अल्ट्रासोनिक करेंगे और इनको हम चेक करेंगे, साफ करके टेस्ट करेंगे मशीन के ऊपर, ताकि इनकी जो परफॉर्मेंस है वो सही हो। जब हम मशीन के ऊपर फ्यूल इंजेक्टर टेस्ट करते हैं और बिल्कुल बराबर लेवल लेवल उनका आता है तो गाड़ी अच्छी अच्छी देती है परफॉर्मेंस। ये आप देखिए, जिसका फ्यूल फिल्टर है इसको हम मारते हैं प्रेशर, ये मारा है तो कार्बन इसके अंदर है, ये देखिए इतना नहीं है। यही फ़िल्टर साफ़ हो जाएगा बिल्कुल, इसे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये फ्यूल इंजेक्टर हैं, इनको कर लेते हैं अल्ट्रासोनिक। ऑक्सीजन सेंसर 1 2 भी अल्ट्रासोनिक करेंगे, कैटालिटिक भी साफ़ करेंगे इसका। और कैटालिटिक आपको पूरा इसका एग्जॉस्ट बाहर निकालना पड़ता है, वो आपसे शेयर करेंगे। तो पहले कर लेते हैं अल्ट्रासोनिक फ्यूल इंजेक्टर को। और ये देखिए इसका फ्यूल पम्प का प्रेशर, ये लगी हुई है लाइन। अभी हम करेंगे ऑन, स्विच ऑन करेंगे तो देखिए 100 PSI दे रहा है प्रेशर। और ये फ्यूल गेज हमने इस तरह की नहीं ले ली है। भाई कह रहे थे यार कि फ्यूल गेज का जो शीशा है ना वो सही नज़र नहीं आता, गंदा पड़ा। ये देखिए जी, गेज नहीं ले लिया भाई आपकी फरमाइश के ऊपर। देखिए अभी बिल्कुल पूरा 100 PSI प्रेशर दे रहा है। ये इसका फ्यूल पम्प मोटर बिल्कुल ओके है। ये इसका होता है प्रेशर। लास्ट टाइम गाड़ी आई है मेरे पास, उस गाड़ी का प्रेशर आ रहा था 20 PSI और गाड़ी पिक ही नहीं ले रही थी। फिर हमने इसका फ्यूल पम्प मोटर चेंज किया। ये सर बॉडी, इसको मैं साफ़ कर रहा हूँ। आ रहा है जी उस्ताद जी, वो बनी वीडियो जी उस्ताद जी। ओके।
ये जी इसका है जी एयर मास फ्लो सेंसर। इसका एयर मास फ्लो सेंसर जो है वो एक यूनिट के ऊपर लगा होता है। इसका एक एयर मास फ्लो सेंसर होता है, दो ऑक्सीजन सेंसर होते हैं 1 और 2। इसको हम कर लेंगे क्लीन। और ये एयर टेक है, इसको अच्छी तरीके से हम धो लेते हैं और सही साफ कर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत कार्बन है। अब ये बड़ा इंजन है, इसको अच्छी हवा चाहिए, खुली हवा चाहिए, खुला एग्जॉस्ट चाहिए इसको। और अगर ये बंद होगा तो ये घुट जाएगी, गाड़ी पिक नहीं लेगी, आपको मज़ा नहीं आएगा। और ये इसकी इनटेक वाली साइड है, यहाँ ही बहुत कार्बन है, ये हम साफ़ करेंगे, बिल्कुल नीट एंड क्लीन करेंगे। और इसके नीचे लगा होता है सेल्फ स्टार्टर, ये देख रहे हैं। और साथ नीचे लगा होता है इसका नॉक सेंसर। ये आ गया जी ऑक्सीजन सेंसर 1। और बकाया इंजन की सफाई हो रही है, इसको अल्ट्रासोनिक करते हैं ताकि ये बिल्कुल साफ़ हो जाए ऑक्सीजन सेंसर, और अपनी वो जो है परफॉर्मेंस अच्छी से अच्छी दे। ऑक्सीजन सेंसर 1 2 साफ़ करना अल्ट्रासोनिक करके बहुत फ़ायदा होता है हमें, गाड़ी बड़ी हो जाती है, मशीनें ली है, ज़िंदगी आसान हो गई है। लास्ट टाइम गाड़ी आई है, अभी आज ही आई है, वो नौशहरा से। उसके फ्यूल इंजेक्टर जो थे वो ख़राब थे, उन्होंने चेंज भी कराए मगर सही नहीं थे। आप देखें, मैंने चेक किए हैं। ये आप देख रहे हैं जी, ये इंजेक्टर सही काम नहीं कर रहा, ये ज़्यादा काम कर रहा है, ये बहुत ज़्यादा काम कर रहा है, ये उससे ज़्यादा काम कर रहा है, ये बिल्कुल कम काम कर रहा है। इंजेक्टर ख़राब है इसके होंडा वीज़ल के। और ये कोड दे रही है P0172। आपने देखा कि कितने आवर शो कर रहे थे। अब ये फ्यूल इंजेक्टर जब लगे होते हैं ना गाड़ी के अंदर, तो आपको समझ आती नहीं है और आप चीज़ें चेंज कर रहे होते कि और की और। जैसे अब उन्होंने फ्यूल इंजेक्टर चेंज किए हैं, मगर फॉल्ट तो वहीं का वही है ना, क्योंकि वो टेस्ट तो नहीं होते ना। जब तक आप मशीन पे टेस्ट ना करें, लेवल बराबर ना हो, आप चीज़ फिट ना करें। अब हमने इसको लीक चेक कर रहे हैं, इसकी जो इंजेक्टर लगाए हैं मैंने लैंड क्रूज़र के, उसकी हम लीक चेक करेंगे। ये हमारी जो मशीन है EFI है, वो हमारी GDI है, तो हम इस पे चेक कर लेते हैं। उस पर भी हम चेक कर सकते हैं, इस पे भी मैं चेक कर लेता हूँ, दोनों पे चेक कर लेते हैं। जो मशीन फारग हो मसला ही नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह दोनों पे हम चेक कर लेते हैं। और इस पे हम EFI सारे जो है इस पे चेक करते हैं। ये बेहतरीन है माशाल्लाह EFI के लिए। आप ये देखें इसका स्प्रे टेस्ट, फ्लो टेस्ट देखें, इसका फ्लो टेस्ट देखा, बिल्कुल लेवल आ रहा है। ये माशाल्लाह बिल्कुल लेवल है, फ्यूल इंजेक्टर बिल्कुल ओके है, ज़रा सा ही फ़र्क नहीं है, बिल्कुल लेवल की पर। देखा आपने बड़ा वीज़ल के कितना फ़र्क था, बिल्कुल ये ओके है। कर लेते हैं ड्रेन। अब चेक कर लेते हैं हम इसका स्प्रे टेस्ट 1500 RPM के ऊपर। आप ऑटो टेस्ट कर सकते हैं, ऑटो टेस्ट में जो है वो 600 RPM, 4000 RPM, 6000 RPM भी आप टेस्ट कर सकते हैं फ्यूल इंजेक्टर। मगर आपका जो है स्प्रे ठीक है, फ्लो ठीक है, तो काफ़ी है अल्ट्रासोनिक करने के बाद। ये माशा काम कबूल हो गया। अब आ जाते हैं कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर। ये कैटालिटिक कन्वर्टर पूरा का पूरा बाहर आ गया है, और ये इसका यहाँ पे लगा होता है इसका ऑक्सीजन सेंसर 2। तो वो हमने अल्ट्रासोनिक कर लेंगे दोबारा, क्योंकि वो जो लगा हुआ था ऑक्सीजन सेंसर जो वहाँ पे मशीन के ऊपर, वो था किसी और गाड़ी का। ये लगा हुआ है इसका ऑक्सीजन सेंसर 2। इसको हम कर लेंगे क्लीन, अल्ट्रासोनिक कर लेंगे। और ये है इसका कैटालिटिक, अच्छा खासा चौक, अच्छा खासा गंदा है। ये इसकी बैक साइड है, इस तरफ से आपको इतना गंदा नज़र नहीं आएगा, दूसरी तरफ से आपको नज़र नहीं आ सकता क्योंकि वो बैंड आया हुआ है इसका। इसको करते हैं अल्ट्रासोनिक और साफ़ करते हैं। और ये देखिए जी माशाल्लाह इनटेक को मुकम्मल हमने साफ़ करके रीडिंग करके फिटिंग हो रही है माशाल्लाह इसकी। देख रहे हैं आप, इसकी हम फिटिंग कर रहे हैं। और फ्यूल इंजेक्टर का मैंने दोबारा टेस्ट किया 6000 के ऊपर, 6000 RPM के ऊपर, तो माशाल्लाह वही माशाल्लाह ओके है। और ये दोनों के दोनों ऑक्सीजन सेंसर 1 2 जो है इसके अच्छे तरीके से हमने दोबारा अल्ट्रासोनिक कर लिए हैं, ताकि आपको दोबारा चेक करा दें वीडियो में। और ये कैट वाई लिक्विड हमने साफ़ कर दिया है कैटालिटिक, ये माशाल्लाह साफ़ हो गया, एक एक सुराख से खुल गया है, बिल्कुल देख रहे हैं माशाल्लाह बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया है। ये अच्छा खासा गंदा गंदा था, इसकी वजह से गाड़ी पिक काम दे रही थी, जो फॉल्ट था जिसका। और स्पार्क प्लग कैट चौक था, एयर इनटेक चौक था, स्पार्क प्लग कमज़ोर थे।
इस वजह से गाड़ी में फायरिंग कर रही थी और गाड़ी पिक बहुत कम दे रही थी। माशाल्लाह सारी फिटिंग गाड़ी की होगी, देख रहे हैं आप, सारी फिटिंग माशाल्लाह होगी, एक एक चीज़ जगह पर लग गई है अल्हम्दुलिल्लाह। हम लोग कोशिश पूरी करते हैं कि कोई फ़र्क ना आए गाड़ी में, फिर भी कोई मसला आ जाए, हाथ का काम है, तो दोबारा गाड़ी लाजमी में चेक करा दिया करें। लैंड क्रूज़र का काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया, खड़ी है। आल्टो वाले बेचारे रात को बहुत लेट गए थे, इनका नंबर बहुत लेट आया, इनका एसी ऑन नहीं हो रहा था, उसने बहुत टाइम ले लिया था। और भाईजान अगर खैर खैरियत से सरगोदा पहुँच गए हैं तो लाजमी कमेंट्स में जवाब दें। तो माशाल्लाह गाड़ी का काम मुकम्मल है, फिटिंग सारी मुकम्मल है माशाल्लाह गाड़ी की। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट करने के बाद चेक करते हैं जी। तो जब आप गाड़ी करेंगे स्टार्ट तो थोड़ा सेल्फ गाड़ी लंबा लेगी। माशाल्लाह जी गाड़ी हो गई है स्टार्ट। गाड़ी ने स्टार्टिंग लंबी ली है, वो इसलिए लंबी ली है कि फ्यूल पंप खाली है, फ्यूल इंजेक्टर खाली है, फ्यूल लाइन खाली है। तो चलो मारेंगे तो लेट फ्यूल आने की वजह से गाड़ी सिर्फ लंबा लेगी। जैसे गाड़ी हो जाए स्टार्ट तो आपने लाजमी इसके फ्यूल इंजेक्टर चेक करने हैं कि ये लीक तो नहीं हो रहा, फ्यूल लीक तो नहीं कर रहा, क्योंकि हाई प्रेशर होता है। तो ये आपने लाजमी चेक करना है। आप कर लेते हैं कि मोटर स्कैनिंग गाड़ी का। अब गाड़ी स्टार्ट है जी, आरपीएम बिल्कुल स्टेबल है और आरपीएम बिल्कुल लो है, जिस जगह पे होना चाहिए 650 आरपीएम पे ये है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसको थार्डर बॉडी को रीसेट करने का तरीका यही है, बैटरी की वायर उतारें और लगाएं और थार्डर बॉडी इसकी हो जाएगी रीसेट। माशाल्लाह गाड़ी की ड्राइव की है, गाड़ी बेहतरीन है, मिस फायरिंग भी छोड़ गई है और पिक भी गाड़ी की बहुत अच्छी है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज पाठम कैम करें, दूसरी पढ़ें, दो याद रखें। अल्लाह हाफिज़।